So hey guys, what is up? Welcome back to the channel. Welcome back to another vlog of Shom's Lifestyle, and we are inside Motocross 2.0 today. And I hope opening up लोगों को अच्छा लगा था कार्स एंड चाय वाले vlog में. So ज़्यादा मैंने shoot नहीं किया था उस दिन. So आज थोड़ा inside से आप लोगों को tour दे देंगे store का. वैसे भी we are shooting a very special car जो old Fortuner है, उससे पूरा legendar में convert हुआ है with full body paint. So stay tuned in the video till the last and video को देख लेना. And आज गौरव भैया video में नहीं रहेंगे क्योंकि He's very sick. So, motocross का number will be given in the description box below and screen पे भी आ रहा है. तो कुछ भी अगर ऐसे type के चीज़ें आप लोगों को चाहिए हो तो ज़रूर से contact कर लेना उनको. And description में Google Map का link भी दिया रहेगा. You guys can definitely come over to motocross and do your inquiries. So पहले तो दुकान का थोड़ा बहुत outlook दे देते. बहुत अच्छी तरीके से interior किया गया है lighting के साथ. And this is the customer lounge. And इधर पे alloys के display है. और भी बहुत सारे मॉडल्स हैं मोटोक्रॉस के. इंस्टाग्राम पे आप अगर आप लोग जाओगे तो प्रॉपर हाइलाइट्स आप लोगों को देखने को मिल जाएगा. एंड हियर यू गेट ऑल द लिटिल स्टफ. हियर यू गेट ऑल द एयर फिल्टर्स, स्पीकर्स, सबवूफर्स ओवर देयर एंड एवरीथिंग, LEDs ओवर हियर, हेड यूनिट्स एंड एवरीथिंग. इधर पे शो पीसेस बहुत सारे हैं. एंड ऑल यू गेट इज हाई एंड कॉम्पोनेंट्स ऑन दिस साइड. एंड ऑल्सो डिटेलिंग के लिए यू गेट ऑल द केमिकल गाइज इक्विपमेंट्स जो कि आप लोग खरीद सकते हो, घर पे भी कर सकते हो. इधर पे यू गेट द माइक्रोफाइबर क्लॉथ्स, द टॉवल्स, एवरीथिंग डिटेलिंग रिगार्डिंग टू डिटेलिंग ऑफ योर कार. एंड दिस इज द ट्यूनिंग रूम जहाँ पे ऑडियो ट्यून होता है अंदर बैठ के लैपटॉप के साथ. एंड आई होप आप लोगों को जो है स्टोर बहुत पसंद आया होगा एंड बाहर से भी बहुत खूबसूरत दिख रहा है एज ऑलवेज. तो जस्ट चेक आउट द सिनेमैटिक शॉट्स ऑफ टोयोटा फॉर्च्यूनर लेजेंडर. एंड पहले कैसा था वो भी थोड़ा सा पिक्चर्स के साथ देख लो. एंड उसके बाद हम लोग गाड़ी में ले जाके बताते कि डिटेल में कौन सा पार्ट चेंज हुआ है, कौन सा पार्ट पेंट हुआ है. You won't see me stop, no, you won't see me quit. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I did. Never catch me, man, I'm gone, cause I'll be working off the grid. Grinding through all the pain, I said I'd do it and I did. I'm the type to work until my hands fucking bleed. I'm the type to fight when others fall into their knees. I'm the type to ask for more pain, get it please. Cause on the other side of pain is everything I fucking need. I got a hunger inside of me, a flame ignites entirely. I work daily quietly to build a perfect dynasty. A place where my mind is free from the chains of society. I take all anxiety and turn it to the finer things. Oh, don't take it slow, I got these places to go. I wanna grow, I wanna be something more. A different mode, I'll hit if I gotta go. Cause I got something to show the world that one day will know. You won't see me stop, no, you won't see me quit. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I did. Never catch me, man, I'm gone. Cause I'll be working off the grid. Grinding through all the pain, I said I'd do it and I did. I'm the type to work until my hands fucking bleed. I'm the type to fight when others fall into their knees. I'm the type to ask for more pain, give it please. Cause on the other side of pain is everything I fucking need. So this is the car guys, I hope you guys enjoy the cinematics. पिछले वाले फॉर्चुनर में कैसा दिख रहा था, I hope you guys saw that. And just check the lookout right now. This is a झारखंड नंबर प्लेट कार. दिस इज अ धनबाद कार है. धनबाद से इधर पे आया है सिर्फ मॉडिफिकेशन होने, लेजेंडर किट लगने, पूरा लेजेंडर किट लगा है. एंड द होल कार गॉट रीपेंटेड. तो जस्ट पेंट का फिनिश जो है एक बार चेकआउट करो. प्रॉपर पेंट हुआ है, पर्ल वाइट जिसे हम लोग बोलेंगे. सिर्फ इसका एलॉयज बाकी रह रहा है. एलॉयज अगर लेजेंडर का हो जाता ना, कोई गाड़ी को पहचान नहीं पाता कि ये लेजेंडर नहीं है. सीधा सीधा लग रहा है कि शोरूम से निकला हुआ लेजेंडर ही है. सो एक बार मैं किट का कौन सा पार्ट चेंज हुआ है एक बार मैं बता देता हूँ. तो सामने का दोनों हेडलाइट जो है लेजेंडर वाला लगा है विथ सिक्वेंशियल DRL, जो कि लेजेंडर में भी आप लोगों को नहीं मिलता है. लेजेंडर में सिर्फ DRL मिलता है आप लोगों को. इधर पे सिक्वेंशियल इंडिकेटर के साथ DRL मिलता है. दोनों प्रोजेक्टर मिलता है. इधर पे हाई बीम है. मैं हाई बीम देकर भी आप लोगों को दिखा दूंगा. इधर पे लेजेंडर वाला जो फॉग लाइट है, क्यूब फॉग लाइट प्रोजेक्टर वाला, वो वाला लगा हुआ है. ठीक है, सामने का पूरा बम्पर ऑब्वियसली गॉट चेंज. नीचे आप लोगों को DRL मिल जाता है इधर पे, जैसे कि इधर पे जल रहा है अभी, चेकआउट कर सकते हो. सिक्वेंशियल आपका इंडिकेटर एंड सामने का पूरा एवरीथिंग इज़ अ लेजेंडर किट. एंड पूरा जो ये ग्रिल है, ये जो लोगो है, सब कुछ चेंज हुआ है. दोनों के दोनों हेडलाइट चेंज हुआ है. किट के साथ आप लोगों को फॉग लाइट और
आपका जो नीचे का TRL इंडिकेटर्स है वो आप लोगों को मिल जाता है। पूरा गाड़ी पेंट हुआ है, जैसे कि देख सकते हो रिफ्लेक्शन से प्रॉपरली पेंट एंड हाइड्रो कोटिंग हुआ है गाड़ी में। एंड जो नीचे का पार्ट है इसको भी पूरा पियानो ब्लैक में फिनिश किया गया है ग्रिल के साथ, देख सकते हो आप लोग प्रॉपरली। ये वाला ग्रिल भी आपका नॉर्मल आता है बेस कोट के साथ, इसको भी पूरा ब्लैक पियानो में फिनिश किया गया है विद द फॉगलाइट कवर्स एज वेल। पूरा का पूरा एजेस चेकआउट करो प्रॉपरली, कहीं से भी पेंट नहीं दिख रहा आपको, प्रॉपर पेंट हुआ है। एज ऑलवेज आई से मोटोक्रॉस में जो भी काम होता है परफेक्टली डन होता है, कि कहीं पर भी फ्लॉज आप लोगों को देखने को नहीं मिलेंगे। ऑप्शन आप लोगों के पास होता है कि इधर पर साइड क्लैडिंग लगाया जाए, लेकिन कस्टमर का प्रेफरेंस था स्टॉक लेजेंडर जैसा लगना चाहिए, जस्ट अलॉयज आर रिमेनिंग। अलॉयज लगने से गाड़ी पूरा लेजेंडर के लेजेंडर ही बन जाता। एज आई प्रीवियसली सेड पूरा गाड़ी पेंट हुआ है, तो एक बार पेंट का क्वालिटी चेकआउट कर लो, साइड फुट स्टेप चेकआउट कर लो, टिंट हुआ है गाड़ी में 50% वो भी चेकआउट करो। और रूफ जो है वो पूरा मैट ब्लैक में रैप किया गया है। सो एक बार मैं ऊपर उठकर दिखा देता हूँ आप लोगों को, सो जस्ट चेक दिस आउट, मैट ब्लैक में पूरा का पूरा रूफ जो है रैप किया गया है विद परफेक्शन। कंपनी वाला जो रूफ रेल आता है नॉन फंक्शनल है, लाइक वो भी आपका इंस्टॉल किया गया है। एंड इंटीरियर से पूरा पिछले वाला फॉर्चुनर जैसा ही दिखता है, ऑब्वियसली लेजेंडर में ज़्यादा कुछ चेंजेस होता नहीं है। सीट कवर्स देख लो गाड़ी का, एंड इंटीरियर से पूरा गाड़ी जो है क्लीन किया गया है। ऑप्शंस आप लोगों के पास बहुत सारा रहता है, आप लोग चेंज करना चाहो तो कर सकते हो, जैसे कि ऑडियो हो गया, सीट कवर्स हो गया, यहाँ पे शेडो लाइट्स हो गए, मिरर के अंदर नीचे शेडो लाइट्स कर सकते हो आप लोग, बहुत कुछ चेंजेस कर सकते हो गाड़ी में। एंड पीछे की तरफ अगर हम लोग चलेंगे तो लेजेंडर किट में आप लोगों का पीछे का 2 टेल लैंप आ जाता है, एंड नीचे का जो है रेयर बम्पर पूरा का पूरा आ जाता है विद नॉर्मल रिफ्लेक्टर। अगर आप लोग चाहो तो इधर पे LED रिफ्लेक्टर मैट्रिक्स वाले भी लग सकते हैं। लेजेंडर में ये वाला पार्ट भी अलग से आता है, ये वाला पार्ट भी पियानो ब्लैक में फिनिश किया गया है, एंड नीचे का जो डिफ्यूज़र है वो भी पियानो ब्लैक में फिनिश किया गया है। तो जस्ट चेक दिस आउट, प्रॉपरली डन। एंड टेल लाइट्स का चेकआउट करो, सिक्वेंशियल है अपना, तो प्रॉपर इंडिकेटर काम कर रहे हैं। एंड इधर पे आप लोगों का जो है पिलर लाइट्स लगा हुआ है, पिलर लाइट्स भी प्रॉपरली काम कर रहे हैं। एंड ऊपर तक स्पॉइलर के ऊपर तक आपका जो रैप है वो किया गया है। सो जस्ट चेक द कार आउट, आज तो गौरव भैया नहीं थे, तो जैसे कि मैंने बोला आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में आपका सब कुछ देखने को मिल जाएगा, फ़ोन नंबर एंड लोकेशन एंड एवरीथिंग। इधर पे फॉर्चुनर का जो है पूरा का पूरा क्रोम में आता है, इसको पूरा डीक्रोम किया गया है। एंड जस्ट चेक द लुकआउट, प्रॉपरली इट्स लुकिंग लाइक अ लेजेंडर। एंड इधर पे लेजेंडर का बैजिंग अभी कंपनी से नहीं आ रहा है, तो इसको पूरा का पूरा लेजेंडर प्रॉपरली ब्लैक फिनिश में आपका लगाया गया है। एंड लेजेंडर का बैजिंग भी वैसे भी बड़ा होता है एंड क्रोम में आता है, तो इसको ब्लैक फिनिश में और भी स्लिक लुक दे रहा है गाड़ी। वीडियो एंड करने से पहले मैं एक बार वॉक अराउंड दे देता हूँ गाड़ी का 0.5x में, क्योंकि बहुत ही बड़ा गाड़ी है भाई। एंड जस्ट चेक दिस आउट, एवरीथिंग इज प्रॉपरली डन। एक बार मैं हाई बीम जला के भी आप लोगों को चेकआउट करवा दूंगा, डुअल प्रोजेक्टर्स प्लस हाई बीम। आप लोग चाहो तो इसके अंदर के जो LEDs है वो भी चेंज कर सकते हो, HID इंस्टॉल कर सकते हो, बहुत कुछ कर सकते हो, बहुत कुछ ऑप्शन आप लोगों को रहता है। लाइक दिस मैं इंटीरियर में जाता हूँ एंड इसको दे देता हूँ हाई बीम पे, तो हाई बीम एक बार चेकआउट कर लो गाड़ी का, वेरी गुड, हाई बीम इज ग्लोइंग एंड बहुत ज़्यादा आँख में लग रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा ब्राइट लाइट है। तो देख लो एक बार लाइट का थ्रो, बहुत ही अच्छा तरीके से जो है गाड़ी को बनाया गया है। तो आई होप यू गाइज एंजॉय टुडेज वीडियो, वीडियो कैसा लगा, गाड़ी कैसा लगा, कन्वर्शन कैसा लगा, जरूर से कमेंट करके बता देना। एंड इफ यू गाइज एंजॉय दिस वीडियो, यू नो द ड्रिल, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम @emily.username404, मोटोक्रॉस को भी फॉलो कर लेना इंस्टाग्राम पे @motocross_kolkata। एंड एज ऑलवेज आई एम एट द एंड ऑफ टुडेज वीडियो, आई लुक फॉरवर्ड टू सीइंग यू नेक्स्ट वीडियो रियल सून।